बताऊँ ना, लोग तो कहता है माँ ममता की ओसाड़ हैं। अगर माँ ममता की ओसाड़ हैं तो फिर उनमें मानवता क्यों नहीं है? केवल अपने बाल बच्चों के लिए ममता की ओसाड़ क्यों है? अन्य के लिए क्यों नहीं? माँ जी, मैंने समझ लिया। वो बकफूटी ममता साड़ अपने बेटे का मुड़न और बकरी बेटा का सीधे संपूर्ण ऊपर भेज दिया।